नमस्कार दोस्तों। आपको पता है कि यह आ रहा है। आपको गुदगुदी महसूस होती है, आपकी आंखों में पानी आने लगता है, आपकी नाक पर झुर्रियां पड़ जाती हैं और फिर ऐसा होता है। आह छू। आप छींकते हो। पर क्या आपको पता है कि अगर आप छींक रोकते हो तो क्या हो सकता है? जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इससे हमें ऐसे ही वीडियो बनाने में मदद मिलती है। छींकने से ऊपरी वायुमार्ग में महत्वपूर्ण दबाव उत्पन्न होता है। यदि आप छींक को रोकने की कोशिश करके इस दबाव को छोड़ने से रोकते हैं, तो इससे आपके कान के पर्दे फट सकते हैं, गले में जलन हो सकती है और यहाँ तक कि गंभीर मामलों में आपकी आंखों या मस्तिष्क में ब्लड वेसल फट सकती हैं।